हेल्थ हैक पार्ट 5। हम बहुत बार एक ऐसी ऑकवर्ड सिचुएशन में पड़ जाते हैं जिसमें वी सिंपली कांट स्टॉप कफिंग। तो अगर आपको लगातार खांसी हो रही है और आप अपनी खांसी रोकना चाहते हैं तो अपने बाजुओं को अपने सिर के ऊपर उठाएं। उससे आपकी खांसी रुकने के साथ साथ आपका डायफ्राम ऊपर उठता है, जिससे आप बेटर ब्रीथ कर पाते हैं और आपके लंग्स को और ज़्यादा ऑक्सीजन पहुंचती है। अगर ये ट्रिक आपके ऊपर काम करती है तो आपको पता है आपने वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना है। मैं हूँ आपका दोस्त पर्पसलेस क्रिएटर। मिलते हैं नेक्स्ट शॉट में।